अगर आप मन के लइका ला भी खांसी सर्दी बुखार है तो ओला कफ सिरप दे ले पहली 10 बार सोचो और सावधान हो जाओ। काहे कि मध्य प्रदेश में कोल्ड ड्रिप कफ सिरप पिए 16 लइका मन के मौत हो गई है। आपला बता दें एकर बाद ले केंद्र सरकार की ओर ले सबो राज्य ला एडवाइजरी जारी करेगी है, जिसमें बताया गया है कि बिना डॉक्टर की पर्ची के कोई भी मेडिकल स्टोर संचालक ला दवाई नहीं देना है। अगर कोई नियम तोड़ी तो एक्शन ले जाही। आपला बता दें सबले बड़ी बात है कि कोल्ड ड्रिप कफ सिरप के फॉर्मूला वाले जन सिरप है वो छत्तीसगढ़ के दवाई दुकान मन में भी बिकत है, तो ऐसे में सावधान रहे की जरूरत है। वही आपला बता दें कि अब छत्तीसगढ़ सरकार एल के अलर्ट मोड पर है। उनके कहना है कि मेडिकल कॉलेज और जन मेडिकल स्टोर है सबो जगह सरप्राइज जांच करे जाही। नियम के उल्लंघन करे वाले मेडिकल स्टोर मन ऊपर संचालक मन ऊपर घलो कार्रवाई करे जाही। लेकिन आप मन ला सावधान रहना है। कोई भी कफ सिरप ला देख के ही लइका मन ला पियाना है। डॉक्टर के एडवाइस के ऊपर ही आप मन ला दवाई देना है और ये वीडियो ला सबो तक शेयर कर देना है। जय जोहार।